हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कश्मीरी कहवा की रेसिपी शेयर करूंगी। ये हमने कश्मीर से मंगाया है। इसे हम दूध में या पानी में कैसे बना सकते हैं, वैसे इसे हम दूध और पानी दोनों में बनाकर दिखाएंगे। ये इसका पाउडर होता है, ये देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें मिली हुई रहती है। खड़े मसाले आप घर पर भी बना के डाल सकते हैं। सबसे पहले हमने ये एक बर्तन लिया है चाय का, इसमें 1 कप बना रहे हैं, इसलिए 1 कप पानी डाल देंगे। जितने कप बनाना है उतना डाल दीजिए। पानी को बॉईल होने देंगे। ये देखिए पानी बॉईल हो गया है। 1 चम्मच कहवा का पाउडर डाल देंगे और गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम ढक देंगे। इसे हम मिक्स करके ढक देंगे। 2 मिनट बाद सर्व करेंगे। ये देखिए ये हमारा कहवा बनकर रेडी है। इसे हम सर्व करेंगे। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसमें चीनी भी डालने की जरूरत नहीं है, सारा कुछ इसमें ऐड रहता है। ये केसर के 2-4 दाने डाल देंगे। ये भी हमने कश्मीर से मंगाई है। थोड़े से ये बादाम के कतरन डाले के सर्व करेंगे। देखिए ये बढ़िया सा हमारा कश्मीरी कहवा बनकर रेडी है। इस तरह से आप भी बना सकते हैं। फटाफट से बनकर रेडी हो जाता है अगर आपके पास पाउडर हो तो। अगर ये पाउडर ना हो तो आप खड़े मसालों से भी बना सकते हैं। ये सर्दी जुकाम में बहुत फायदेमंद होता है। इसे जरूर बनाकर देखिए। अभी हम दूध में बनाकर देखते हैं। वही पैन रखा है, इसमें हम 1 कप दूध डाल देंगे। आपको जितने कप बनाने हैं उतने कप आप डाल दीजिए। ये देखिए दूध में बॉईल आ गया है। अब इसमें 1 चम्मच कश्मीरी कहवा पाउडर डालेंगे। ये डाल देंगे 1 चम्मच। ये डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढक देंगे। 2 मिनट बाद देखेंगे। ये देखिए हमने ढक कर रखा था। 2 मिनट बाद कहवा बनकर रेडी है। अब इसे सर्व करेंगे। गर्मा गर्म इसे हम सर्व करेंगे। ये देखिए केसर से कितना अच्छा कलर आया है। इसके ऊपर हम कूटे हुए बादाम डालकर सर्व करेंगे। केसर के टुकड़े डाल देंगे ऊपर से। ये देखिए केसर बादाम से सर्व किया हमने। दूध में बना हुआ हमारा कहवा और ये पानी में बना हुआ कहवा, दोनों ही बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आपको जैसा पसंद है वैसा आप बनाइए और इसे एंजॉय कीजिए। सर्दियों में ये कहवा बहुत ही फायदेमंद होता है। सिर दर्द के लिए, सर्दी जुकाम, खांसी, कफ, कोल्ड, गले में खराश, कोई भी आपको दिक्कत हो तो आप इसे बनाकर पी सकते हैं। आप इस तरह से अपने घर पर बनाइए और एंजॉय कीजिए। अपने बच्चों को भी दीजिए, कोई भी पी सकता है इसे। आप भी बनाइए और एंजॉय कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।